अरे सुनो, एक चीज दिखाती हूँ। ये नई वॉशिंग मशीन देखो कितनी गंदी हो गई थी। तो मैंने अमेजोन से क्लेंजो क्लीनर ऑर्डर किया और उसका रिजल्ट माइंड ब्लोइंग। पहले मुझे लगा सिर्फ डिटर्जेंट काफी होगा, पर नहीं, मशीन के अंदर की पुरानी गंदगी वैसे की वैसे रहती थी। और ये जो दाग धब्बे होते हैं ना, ये सिर्फ स्टेन्स नहीं, बैक्टीरिया का घर बन जाते हैं। क्लेंजो ने पुराने से पुराने स्टेन्स हटा दिए और मशीन को अंदर से बिल्कुल चमका दिया जैसे नई हो। अब मैं हर महीने एक बार यूज करती हूँ। इससे मशीन की लाइफ भी बढ़ गई है और कपड़े भी फ्रेश लगते हैं। लिंक बायो में है, एक बार ट्राई जरूर करें।